আমি মাত্র কিছুক্ষণ আগেই লাইভে এসেছিলাম এবং লাইভে এসে একটি গুরুত্বপূর্ণ আপডেট দিয়েছিলাম বাংলার বেটি বাংলার কন্যা তার আর্তনাদ মুখ্যমন্ত্রীর কান পর্যন্ত যাতে পৌঁছে যায় তার জন্য আমি অনুরোধ করেছিলাম আমি আবার অনুরোধ করব এই সেই প্রতিবেদন যেখানে রেনু সাহা নামের একজন তরুণী সে কিন্তু সরাসরি অভিযোগ করছেন যে একশো থেকে দেড়শো জনের বিশেষ গ্যাং তারা কিন্তু এসে হামলা চালিয়েছিল গতকাল গতকাল আটই জুলাই সোমবার তার বাড়িতে দেড় ঘন্টা হামলা চালায় বোমাবাজি করে থাকে পাথরবাজিও করেছে আসুন পুরো ভিডিওতে কি বলছেন নির্যাতিতা তিনি বলছেন যে নতুন জীবন ধান পেলেন কে বাঁচবে কে মরবে তার কিন্তু কোনো গ্যারান্টি ছিল না দেড় ঘন্টা মৃত্যুর সাথে যেন লড়াই করা সাথে থাকুন দেখতে থাকুন নজরে কোনো ওয়েস্ট বেঙ্গল টিভি ফিফটিনে निर्जातिता सरासरी सुने नीन तीन ठीक की बोलते नमस्ते दोस्तों मैं रेनू साहब जो आज मैं अपने घर खलकटा में हूँ उत्तर चौबीस परगना में आज मेरी ट्रेन थी मुंबई के लिए लेकिन मैंने ट्रेन नहीं लिया क्योंकि कल मेरे घर पे बम चला है कुछ मुस्लिम लड़कों ने आकर मेरे घर पर हमला किया है मेरे घर का दीवार टूट गया कांच टूट गया काफी नुकसान हुआ बाइक तोड़ दिया इन लोगों ने और दोनों दुकानें लूटने की कोशिश घर पे लूटने की कोशिश कम से कम डेढ़ घंटे तक हमने फाइटिंग की डेढ़ घंटे तक कौन मरेगा कौन जिएगा हमें नहीं पता था कल ऐसा लग रहा था कि हमारा दूसरा जन्म हुआ है ऐसा ये करीब तीन साढ़े तीन का साढ़े तीन बजे के बाद है कम से कम हम लोग जस्ट खा के आराम कर रहे थे और अचानक से बमबाजी होना शुरू हो गया मेरा घर जो है वो मदरसा से बिल्कुल पास में है सटा हुआ है मेरे घर पे तीन चार बम चलाए गए। और अचानक से हमें समझ में भी आया कि हुआ क्या और कम से कम डेढ़ सौ दो सौ लड़के कोई ईटा कोई पत्थर कोई भाला किसी के हाथ में बम लेकर हमारे घर पर आ गया मदरसा में बम चलाए मदरसा में चलाए मैंने उन्हें आधा घंटे तक समझाने की कोशिश की भाई मेरे घर पे चला है तुम्हारा मदरसा सटा हुआ है मेरे घर से तो तुम्हें लगता है चला जबकि वहां पे कुछ नहीं लेकिन हम तो टारगेट में पहले से थे ये तो बहाना बाजी था नहीं तो सिर्फ जैसे मेरे घर पे बम चला है सिर्फ दस मिनट के अंदर कम से कम दो सौ तीन सौ लड़के कहाँ से आ जाएंगे वो भी हाथों में हथियार लेके और डेढ़ महीना पहले से हमें काफी धनकियां मिलते आ रही है पैसे दे दो नहीं तो अंजाम बुरा होगा और हम नहीं कई दुकानदारों को कई हिंदुओं को यहाँ धमकी मिल रहा है कि अगर एक लाख दोगे तो आप दुकान चला सकोगे पचास हजार दोगे तो, तो जैसे जिसकी औकात हमसे भी बीस हजार मांगा गया था हमने डेढ़ महीने तक उसके लिए फाइटिंग किया फिर जाके हमने कम्प्लेन किया कई जगह की सर ऐसा सब हो रहा है मैंने कम्प्लेन अपने टी के जो नेता है मनोज सोम किया था उन्होंने कहा भी था कि नहीं ठीक है मैं देखता हूँ कौन कर रहा है